हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं दीपिका नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। महक मोहब्बत की इश्क से कम नहीं होती, महक मोहब्बत की इश्क से कम नहीं होती, ना हो इश्क तो जिंदगी खत्म नहीं होती। साथ अगर हो जिंदगी में मोहब्बत का, साथ अगर हो जिंदगी में मोहब्बत का तो जिंदगी जन्नत से कम नहीं होती, तो जिंदगी जन्नत से कम नहीं होती।